हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से। तो मैं एक बार फिर एक वीसीआर लेके हाजिर हूँ आप लोगों के सामने। तो देखिए, ये आज एक सेट हमारे यहाँ ही लोकल से आया था। तो ये नेशनल का वीसीआर मॉडल नंबर 380, जिसके बोर्ड में दिक्कत थी। तो इसका पूरा बोर्ड जो है वो डैमेज था। इसके चिप में जोड़ था और चल तो रहा था, लेकिन ठीक नहीं चल रहा था। तो अपने पास सेट काफ़ी पड़ा है, तो उस बोर्ड को चिप को चेंज किया गया। तो हालांकि ये वीसीआर चल के बिल्कुल एकदम ओके हो गया। देखिए, ये चल रहा है, बहुत ही शानदार इसका पिक्चर क्वालिटी देखिए आप लोग। ये नेशनल 380 नंबर का वीसीआर अपने पास वीसीआर था, तो उसमें से सामान निकाल के डाला गया। नया तो बहुत कम मिलता है, सामान कुछ मिलता है कुछ नहीं मिलता, तो सेट में से निकाल के ही करना पड़ता है। तो अपने पास तो बहुत सेट हैं जो कि जगह के वजह से दुकान पे नहीं रखे हैं, पीछे घर में रखा हुआ है बहुत सा वीसीआर। तो किसी भी भाई को अगर वीसीआर रिपेयर कराना हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करें, उनके दिए हुए नंबर पर बात करें, तो उसका वीसीआर बहुत ही अच्छी तरीके से रिपेयर हो जाएगा। और किसी भाई को VHS कैसेट की ज़रूरत हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करें, वो भी मिल जाएगा। और किसी भी भाई को वीसीआर अगर ठीक कराना हो तब भी सनी भाई से संपर्क करें। तो ये उन्हीं के चैनल के माध्यम से होता है काम। तो ठीक है दोस्तों, फ़िलहाल देखिए ये नेशनल का वीसीआर जिसका मॉडल नंबर 380 जो अपने पास आया था रिपेयर होने के लिए, तो ये बिल्कुल रिपेयर हो गया है और बहुत ही शानदार तरीके से चल रहा है। देख लीजिए, ये कैसेट एक रामायण का हम लोगों ने डाला है, देख लीजिए, बहुत ही शानदार इसका पिक्चर क्वालिटी। चल के बिल्कुल रेडी हो गया। आज इसमें काफ़ी समय लगा। तो हमारे मिस्त्री सर मुन्ना भाई जो कि बहुत ही देर से इसमें लगे हुए थे, अभी वो पान खाने गए हैं। वो एक वीसीआर ठीक करते हैं तो पान खाने ज़रूर चले जाते हैं, तो निकल के गए हैं अभी पान खाने के लिए। और इसे टाइट ढक्कन वक्कन टाइट कर दिया उसका, एकदम रिपेयर एकदम डन हो गया। तो बहुत ही अच्छी तरीके से चल रहा है। तो कोई भी वीसीआर हो आप हमारे यहाँ रिपेयर करा सकते हैं। जो कहीं ना ठीक होता हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करें और वीसीआर हमारे पास भेजें, हम लोग ठीक करके देंगे। अपने पास बहुत सा सामान भी है, वीसीआर भी है, हम लोग ठीक करके उसे देंगे। तो ठीक है दोस्तों, देख लीजिए आप लोग ये नेशनल का वीसीआर जो कि पन के एकदम रिपेयर होकर डन हो गया। तो जिस भाई का है वो भी देख लें। तो देख लीजिए, ये टीवी में चल रहा है, बहुत ही इसका पिक्चर क्वालिटी बहुत ही शानदार है। NB 380 नंबर नेशनल का ये वीसीआर है। तो ठीक है दोस्तों, मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में किसी और वीसीआर के साथ। तो आपको अगर वीसीआर आपको भी रिपेयर कराना हो, अगर आप वीसीआर का शौक़ रखते हैं तो हमारे सनी भाई से संपर्क करिए। VHS कैसेट लेना हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करिए, वो सब उनके पास सिस्टम है। तो ठीक है दोस्तों, देखिए हमारे पिताजी भी यहाँ पे मौजूद हैं, जो कि इनका बहुत ही तगड़ा अनुभव, बहुत ही पुराने कारीगर जो कि अब हम लोगों को गाइड करते हैं और काम तो हम लोग ही देखते हैं। और बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे उचित काम होता है। तो ठीक है दोस्तों, मिलेंगे फिर और किसी वीडियो में। तब तक के लिए सभी भाइयों को बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।